तुमसे प्यार है। देव गाना गाओ ना। और तू हेलो मिस्टर हाउ डू यू डू मेरा नाम नाना मेरा नाम चिन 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 बाबा चुन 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 हाथी क्या खंडाला क्या करूं आप क्या खंडाला अरे झूमेंगे नाचेंगे गाएंगे गाएंगे चला देती हूँ चला। यहाँ से गाना है। क्या करना है यहाँ से कागज में लिखा था यहाँ से यारा ओ यारा मिलना हमारा जाने क्या रंग लाएगा। ओए ओए मेरा तू जो भी है तुम ही था तू ही है बाकी जहां है बेगाना। एक दूसरे को हंसाएंगे हाँ, बट खुद को नहीं हंसना है ठीक है और जो भी हंसेगा वो आउट और वो पीछे हो जाएगा ठीक है। फिर ग्रुप शॉर्ट होता जाएगा ठीक है ना देखो मुझे सजेशन नहीं चाहिए मैंने बता दिया जो भी था सबने हंस दिया। तो ना क्या हुआ था, मैं द्वारका में था, आए भी जा रहा था, रुक भी नहीं रहा था बोलने पे। जैसे आवाज़ आ रही है, फिर से दूसरी टोन में आवाज़ आ रही है, लेकिन उसकी जो पैकेट की जो आवाज़ थी ना वो ज़रूर आ रही थी, खड़ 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 खड़। बाहर निकला, मतलब गेट तोड़ के निकला। हाँ। अरे शाफा मतलब कैसे भी हंस गया हमें हंसी नहीं आई जो हमें तो समझ में ही बहुत देर तक आया गेम से आउट हम सोते गाने सुना अभी कोई हंसा ही नहीं है हाँ सेमी गाना है। सही सुर लगाया। सैया तो खुद ही हंस हाँ यार मैं सैया तू है कहाँ मैं हूँ यहाँ तू है कहाँ सैया सैया मीनाक्षी के क्लैपिंग तुरंत जाके वापस आ गया था सी महबूबा हो मेरी मैंने ऐसा सोचा था हाँ तुम बिल्कुल वैसी हो जैसा मैंने सोचा था। अब चांद के ऊपर सांड लगा के गाना गाओ यार। होश किए जाए गली में आसान निकला गली में आसान निकला जाने कितने दिनों के बाद गली में आसान निकला गली में ये वाला गाओ ये सांड सा रोशन चेहरा जुल्फों का रंग सुनहरा ये झील से तेरी आंखें कोई राज है इसमें गहरा तारीफ करो क्या उसकी जिसने तुम्हें बनाया
तुम्हें तुझे नहीं बदतमीजी तो ना जाने जुड़ गया कैसे ये बंधन ना से ना ना करते प्यार सबको है ये दिल न रह पाएगा ग से गाता रहे कोई मेरी मंजिल अच्छा देव को बहुत अच्छा गाना आता है। देव का है मेरे देव का देव नाम से घर गया चोरी से जाना अच्छी नहीं दिल लगी मुझसे शादी करोगी ग से ग से करूंगी पहना दे मुझे हरी हरी चूड़ियाँ अपना बना ले मुझे बाल माँ गोरी है कलाइयाँ यो हरी हरी चूड़ियाँ या ये दिल दीवाना दीवाना है ये दिल दीवाने ने कर डाला मुझको भी दीवाना दीवाना ना हर शहर को छोड़ा उसकी गली में दिल को तोड़ा फिर भी सीने में धड़कता है ये दिल मैंने दिल से उसे निकाला जो ना करना था कर डाला फिर भी याद उसी को करता है ये दिल ला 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 ना ला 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 ये वाला ला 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 लो चलिए वाली में दिल आया बारात लेके लो चली मैं ना बैंड बाजा ना ही बाराती खुशियों की सौगात लेके लो चली मैं मामा मैया और जो मजनू है क्या मैं समझू है रोज हो जाते हैं ये किसी ना किसी पे फिदा मोहब्बत रेशम का जाल है राम जी की कृपा से मैं बची राम जी की कृपा से जो सर की वो धीरे धीरे पागल हुआ रे मैं धीरे धीरे चुनरिया ले गई इसे गाओ इसे इमली का बूटा हम तो जंगल में हम दोष चल गई जल्दी हो The next song is most predictable. ये पायल का एक पूरा फुल प्लेट जिसमें 18 पीस है Now she is going for you. और ये तो मेरा है 10-12 पीस तो रहेगा ही मैं वो आज मैंने बस मैं ये इतना ही रखूँ वो सच में वीडियो बनना उसमें ज़्यादा जुट जाएगा देखो मेरा
आगे सामने तो दे सजनी दीवानी। ओए हम बोले आगे I don't know तुझे मैं बता दूंगा सजनी। One, two, three. Happy New Year!